Good morning, students. In our previous video, we have already discussed about Resources of India, second chapter 2, and Horticulture Programs and Development Programs, and also achievements of Horticulture Program. Now today we will study about minerals types, distribution and importance in conservation. India has receipts of minerals wealth. Almost all variety of minerals are found in our country. Chota Nagpur Plateau contains rich deposits of minerals and it is known as mineral wonder of world. India's 40% minerals are found here. यानि कि इंडिया का जो 40% मिनरल्स है वो छोटा नागपुर प्लेट्यू में पाया जाता है और इसे मिनरल वंडर ऑफ वर्ल्ड के नाम से भी जाना जाता है. इंडिया इज डिपेंडेंट इन सम मिनरल्स एंड सम मिनरल्स आर एक्सपोर्टेड आफ्टर फुलफिलिंग अवर रिक्वायरमेंट. यानि कि जो इंडिया है वो डिपेंडेंट है और इंडिपेंडेंट है कुछ मिनरल्स के लिए और कुछ मिनरल्स ऐसे हैं जिन्हें वो एक्सपोर्ट करता है हमारी डिमांड फुलफिल होने के बाद. इन द प्रोडक्शन ऑफ मिनरल्स बिहार एंड झारखंड कंट्रीज 37%, वेस्ट बंगाल 21% एंड मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ 16%. आयरन इज द बैकबोन ऑफ मॉडर्न इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन. इंडिया रैंक्स इन द आयरन प्रोडक्टिंग कंट्रीज of the world, but when regard to high grade iron ranks second. There are four various types of irons in India. यानी कि चार प्रकार के irons पाए जाते हैं और India में जो high grade का iron है उसमें India second number पर आता है. Now we talk about the mines of irons or be divided into following regions. यानि कि जो iron की mines को divide किया है by geographically हम देखेंगे तो north eastern region the main iron receives from the Jharkhand state and the Maharashtra and Gondwana. Central India region, in these region iron receive are localized in Goa and जबलपुर मध्य प्रदेश एंड मंडला एंड बालाघाट डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ मध्य प्रदेश. पेरिनसुलर रीजन इन कर्नाटका डिपॉजिट्स मेनी आयरन एंड अदर रीजन्स स्मॉल डिपॉजिट्स ऑफ द आयरन आर फाउंड इन द महाराष्ट्र जम्मू एंड कश्मीर एंड नागालैंड. नाउ वी टॉक अबाउट मैग्नीज. मैग्नीज हैव वैरायटी ऑफ uses, therefore it is known as jack of trades. यानी कि जो मैग्नीज है वो बहुत सारी वेराइटीज में यूज होता है और इसीलिए जैक ऑफ ट्रेड भी इसे कहा जाता है. इंडिया स्टैंड सेकेंड इन द प्रोडक्शन ऑफ मैग्नीज इन द वर्ल्ड. इट प्रेजेंट ऑफ द टोटल प्रोडक्शन ऑफ द वर्ल्ड एग्जिट फ्रॉम हेयर. मैग्नीज और इज यूज इन आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री. When it is mixed with iron, strong steel is manufactured. यानी कि जो मैगनीज है उसको यदि स्टील के साथ मर्ज किया जाए तो वो एक स्ट्रॉन्ग स्टील जो है वो मैन्युफैक्चर करता है. इट इज ऑल्सो यूज टू क्लीन ग्लास एंड मैन्युफैक्चर एंड बेकिंग पाउडर एंड इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस एंड पैंट्स बैटरीज एंड अदर केमिकल सब्सटेंस. Manganese deposits in India are divided into three categories. Central Indian region, this region contribute 50% of the total manganese produced in the India. The deposits in Maharashtra are also located in Rahagiri and Nagpur district. Balaghat, Sioni, Mandla, Dhar and Jhabua districts of Madhya Pradesh, Bastar district of Chhattisgarh is also a center of peninsular region. The deposits of manganese or in the Karnataka are in the North Karnataka and Visakhapatnam in Andhra Pradesh. North Eastern region, in these region deposits of manganese are located in the Jharkhand and
the districts of Balaghat and many regions are found in Odisha. Now we talk about the mica. It is found in the old metamorphic rock. It is layered and breathed. यानि कि ये जो माइका होता है ये मेटामॉर्फिक रॉक्स में पाया जाता है. इट हैज इंक्लूडिंग प्रॉपर्टीज, और इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज भी हमें देखने को मिलती है. इट इज फाउंड इन द मेनी इंडस्ट्रीज लाइक इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस एंड फार्मास्यूटिकल्स एंड टेलीफोन, रेडियो, एयरक्राफ्ट एंड मोटर व्हीकल्स एंड एक्सेट्रा. इंडिया रैंक सेकेंड इन द वर्ल्ड इन द प्रोडक्शन ऑफ माइका. India contributes 26% of the world production. जो India है वो 26% जो है world में contribute करता है इसके production के लिए, और India जो है वो second number पर आता है world में जो mica का production करता है. In India, mica receives are confined on Bihar, Tamil Nadu and Andhra Pradesh, Rajasthan and Karnataka. Bihar and Jharkhand contribute 60% of the total production in the world. And deposits of mica in Gaya, the world famous high quality breed white mica is found in Bihar. Therefore, the mica in Bihar is known as ruby mica. Mica is found in the Nilgiri and Salem district of Tamil Nadu and Vishakhapatnam in western Godavari districts of Andhra Pradesh. And here the color of the mica is green and it is easily identified. The Rajasthan, it is found in Bhilwara, Jaipur, Udaipur and Sikar and Ajmer districts, Gwalior district of Madhya Pradesh, Bastar district of Jharkhand and the Himachal Pradesh also have deposits of mica. Now we talk about the copper. What is copper? Copper is found in metamorphic rock. यानी कि जो कॉपर है वो मेटामॉर्फिक रॉक में पाया जाता है. अदर मटेरियल लाइक सिल्वर, टीन, लीड एंड गोल्ड एक्सेट्रा आर ऑल्सो फिक्स्ड विद कॉपर. कॉपर इज वेरी फ्लेक्सिबल. इट इज रेड ब्राउन इन कलर. इट इज गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. अदर मटेरियल्स व्हेन मिक्स्ड विद कॉपर फॉर्म अ न्यू मेटल. यानी कि जो कॉपर होता है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है और वो हीट का, इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर भी होता है. और इसकी सबसे बड़ी विशेषता यही है कि इसको यदि किसी और धातु के साथ मिलाया जाए या किसी और मिनरल के साथ इसको मिलाया जाए तो एक नया मिनरल फॉर्म होता है. और ये जो होता है उसकी प्रॉपर्टीज़ काफ़ी खास होती है. देयर फॉर द कॉपर इज़ कंसिडर्ड एज द की ऑफ मेटल. यानी कि वो इसे मेटल्स की भी कहा जाता है. कॉपर इज़ यूज्ड इन इंडिया फॉर एशियन टाइम. यानी कि ये पुराने समय से ही इस्तेमाल किया जाता है. इट इज़ यूज्ड इन मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रॉनिक केबल्स, टेलीफोन्स एंड टेलीग्राफ एंड इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ म्यूजिक एंड कॉइन फॉर काइंस कॉइन्स. यानी कि इसका यूज़ कॉइन्स और इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस और एयरक्राफ्ट उन सारी चीज़ों के लिए किया जाता है. नाउ वी टॉक अबाउट गोल्ड. गोल्ड इज़ अ प्रीशियस एलिमेंट मेटल एंड इट इज़ यूज्ड इन मैन्युफैक्चरिंग कॉइन्स, ज्वेलरीज, medicines and in chemical industries. India products only 2% of the world's total gold. यानी कि जो इंडिया है वो 2% जो production है वो करता है पूरे world का. और इन जो gold होता है वो ज्वेलरीज में और medicines में और chemical industries में इसका use होता है. Now students, we talk about the conservation of minerals. यानी कि हमें minerals का conservation क्यों करना चाहिए और ये क्यों important है. So conservation of minerals can be done by the following methods. हम कुछ methods के माध्यम से इसका conservation कर सकते हैं. Every country should realize that this wealth of the nature is also for future generation. Therefore, the exploration of minerals in the race of economic development should be limited so that the balance between the man and nature is manageable. यानी कि हमें इसका कंजर्वेशन करना चाहिए, नहीं तो आगे की जनरेशन के लिए ये प्रॉब्लम का कारण बन जाएगा. ईच कंट्री शुड ट्राई टू फाइंड द सब्स्टिट्यूट ऑफ दीज मिनरल्स विद द फिलिंग ऑफ वर्ल्ड रेलवे. यानी कि सभी कंट्रीज जो हैं वो इसका सब्स्टिट्यूट ढूंढने में लगी है कि किन माध्यमों से हम मिनरल्स को सेव कर सकते हैं. मिनरल्स विच आर पॉल्यूटिंग दैट एनवायरमेंट शुड नॉट बी यूज्ड. ऐसे मिनरल्स
जो हमारे इन्वायरमेंट को पोल्यूट करते हैं, हमें उसका यूज नहीं करना चाहिए। सब्स्टिट्यूट ऑफ मिनरल सब्सटेंस शुड बी रिसर्च फॉर्म, यानी कि हमें ऐसे सब्सटेंस का और मटेरियल्स को रिसर्च करना चाहिए जो कि उसका मिनरल का सब्सटेंट हो। UN should minor the exploration of UN use of minerals by the countries, यानी कि UN को सभी को इंस्ट्रक्ट करना चाहिए सभी कंट्रीज को कि वो जो मिनरल्स का एक्सप्लोरेशन है उसे कम करें। Now students we talk about the power resources types distribution use and conservation। Power resources, main is an active being, he use power to perform each activity। In ancient time he एक्टिविटीज वेर लिमिटेड, यानी कि जो मेन है वो अपने सारी एक्टिविटीज में पावर का यूज करता है। और इन एशियन टाइम्स हैज एक्टिविटीज वेर लिमिटेड, हमारी एक्टिविटीज जो है वो एशियन टाइम में काफ़ी लिमिटेड थी। बट स्लोली ही स्टार्टेड यूजिंग पावर रिसोर्सेज लाइक एनिमल्स वुड एंड एयर एंड वाटर विद द डेवलपमेंट ऑफ सिविलाइजेशन। जैसे जैसे सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट हुआ इन चीज़ों का हमने यूज करना शुरू कर दिया। बट नाउ बेसिक रिसोर्सेज लाइक कोल मिनरल्स एंड इलेक्ट्रिसिटी आर यूज फॉर ऑपरेटिंग मशीन्स एंड ट्रांसपोर्टेशन। इन दिस टाइम द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट और जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होने लगा है उसमें हम मशीन्स को ऑपरेट करने में, ट्रांसपोर्टेशन में या फिर बहुत सारी चीज़ों में हमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज होता है। Availability and uses of these power resources both are necessary of economic development. So we can say that the resources of powers which are used by men for these different activities are known as power resources. यानी कि एक definition ही है कि जिन power resources का हम use कर रहे हैं अपनी activities को run करने के लिए वो power resources कहलाते हैं। The power resources may be classified into two categories, the auxiliary resources and renewable resources. The auxiliary resources are those resources which are limited with the use, जिनका यूज जो है काफी लिमिटेड में है, लाइक कोल एंड पेट्रोल एंड नेचुरल गैस एक्सेट। रिन्यूएबल रिसोर्सेज टू डू द एक्सेस इन यूजेस इलेक्ट्रिसिटी, विंड एनर्जी एंड सोलर एनर्जी एक्सेट्रा। Nowadays power resources are the basis of overall development, यानी कि जो पावर सोर्सेस है वो सारे डेवलपमेंट का बेस है। जितना भी ओवर ऑल ओवर डेवलपमेंट हमें दिखाई दे रहा है वो उसका बेस पावर सोर्सेस है। डिफरेंट एक्टिविटीज लाइक एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल एंड इंडस्ट्रियल पर्पस एंड इंडस्ट्रीज, ट्रांसपोर्टेशन एंड अदर कन्वेंशनल एक्टिविटीज, कमर्शियल एक्टिविटीज आर बेस्ड ऑन द अवेलेबिलिटी ऑफ दीज पावर रिसोर्सेज। यानी कि जो भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं और जो भी ट्रांसपोर्टेशन है, इंडस्ट्रियल वर्क है, एग्रीकल्चर है, वो सब कुछ पावर रिसोर्स पर डिपेंड करता है। द अवेलेबिलिटी ऑफ दीज रिसोर्सेज हैज़ बिकम वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मेन इज़ अ वेरी मच डिपेंडेंट ऑन दैम, और हम सब लोग उनके उन सब रिसोर्सेज पर आधारित पूर्ण रूप से आश्रित हैं, इसलिए हमें उसका उपलब्ध होना भी काफ़ी ज़रूरी है। आफ्टर द इंडिपेंडेंस पावर रिसोर्सेज हैव बीन इंक्रीज्ड रैपिडली इन इंडिया, और इंडिपेंडेंस के बाद इसका जो प्रोडक्शन है वो भी बढ़ने लगा है। बिकॉज गवर्नमेंट इज ऑल्सो मेकिंग कंस्ट्रक्ट एफर्ट्स टू एम्पावर द कंट्री रिगार्डिंग टू पावर रिसोर्सेज, विदाउट दिस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एंड नेशनल सिक्योरिटी इज इम्पॉसिबल, और बिना इसके हमारी ग्रोथ जो है वो पॉसिबल नहीं है। इसलिए जो गवर्नमेंट है वो एफर्ट्स लगा रही है कि किस तरीके से पावर रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी बनी रहे और मैन्युफैक्चरिंग होता रहे। Ministry of Steel and Fuel are working in these direction. Present status power resources in India are as follows. First is conventional sources of energy, coal, petrol, natural gas and electricity. And second is non-conventional source of energy like solar energy, wind and sun energy. Non-conventional sources of energy, solar energy, wind energy, bioenergy and geothermal energy etc. Now we talk about the coal. Coal, the credit of development of modern industrialization goes to coal. यानी कि जो modern industrialization है उसके सारा credit जो है वो coal को जाता है. It is called the mother of industries. ये जो line है इसे underline कीजिएगा कि जो coal है उसे mother of industry के नाम से बोला गया है, क्योंकि जितनी भी industries है उसमें कहीं ना कहीं power generation की ज़रूरत है,
और कोल जो होता है वो काफ़ी बेसिक कंटेनर जो हमेशा हीट या इलेक्ट्रिसिटी के रूप में यूज़ किया जाता है. एंड कोल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. इट इज़ प्रेजेंट इन फाउंड इन सेडिमेंटरी रॉक्स. इट हैज़ बिकम मोर इम्पॉर्टेंट इन द वर्ल्ड आफ्टर द इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन. जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया उसके बाद इसका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ गया. इट इज़ द बेस एज डोमेस्टिक फ्यूल इन इंडस्ट्रीज इन प्रोडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी एंड मेकिंग डिफरेंट थिंग्स लाइक नाइलॉन बैटन एंड एक्सेट्रा. इट इज़ अ बेस फ्यूल इन मेनी इंडस्ट्रीज ड्यू टू द इट्स थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स. यानी कि वो बेस फ्यूल कहा जाता है इंडस्ट्रीज में क्योंकि इसके कुछ थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिससे ये इंपॉर्टेंट होता है. फॉर प्रोड्यूस वाटर वेपन्स गिव्स हीट एंड मिल्स मेटल. कार्बन इज अ मेन एलिमेंट इन कोल. बेस्ड ऑन क्वालिटी ऑफ कार्बन फोर टाइप्स ऑफ कोल इज फाउंड इन इंडिया. यानी कि चार प्रकार के कोयले भारत में पाए जाते हैं जिसमें कार्बन की क्वांटिटी पाई जाती है. नाउ स्टूडेंट्स वी टॉक अबाउट द कोल प्रोडक्शन एंड कोल रिसीवर्स इन इंडिया. इंडिया रैंक्स थर्ड इन द वर्ल्ड इन द प्रोडक्शन ऑफ कोल. इट इज प्लेस्ड आफ्टर चाइना एंड यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका. कोल प्रोडक्शन इन इंडिया स्टार्टेड इन 1774. इंडिया इज प्रोडक्टिंग 4.7% ऑफ द टोटल वर्ल्ड्स प्रोडक्शन. यानी कि पूरे वर्ल्ड का 4.7% जो है वो इंडिया प्रोडक्ट करता है और तीसरे नंबर पर भारत स्टैंड करता है प्रोडक्शन में चाइना के बाद. कोल कॉन्ट्रीब्यूट्स 67% ऑफ द कमर्शियल एनर्जी यूज इन द कंट्री एंड 70% इन द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. इट्स रैंक 7th इन द कोल रिसीव्स इन द वर्ल्ड एंड द कोल रिसीव्स आर फाउंड इन द झारखंड उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़. कोल प्रोडक्टिंग एरियाज ऑन द बेसिस ऑफ दीज देर आर टू मेन कोल प्रोडक्टिंग एरियाज रीजन्स इन इंडिया. गोंडवाना कोल फील्ड्स एंड टेरिटरी कोल फील्ड्स एंड मैनी अदर्स. नाउ वी टॉक अबाउट द मिनरल ऑयल. वॉट इज मिनरल ऑयल. ऑयल एक्सटेंड फ्रॉम द इंटरनल ऑफ द अर्थ इज नोन एज मिनरल ऑयल. इट इज नोन एज द पेट्रोलियम. इट इज फाउंड इन द सलाइन वाटर एंड गैसेस इन द इंटरनल अर्थ. वाटर इज प्रेजेंट is the lower most layer than oil and the gases in the uppermost layer. It is found in sedimentary rocks. It contains 90% to 98% hydrocarbons and remaining part contains oxygen, nitrogen, sulfur and organic substance. Use of mineral oil is increasing with the development of the science and technology. It is used as fuel in diesel engines and aeroplanes and motor vehicles. It is also used in agriculture and industries and the heat and light. यानी कि जो मिनरल ऑयल है उसका यूज इंडस्ट्री में और जो एग्रीकल्चर है और व्हीकल्स और इन सभी में मोटर जनरेशन में इसमें काम आता है और दिन पे दिन इसका जो उपयोग है वो बढ़ता चला जा रहा है. जैसे जैसे हम डेवलपमेंट में आगे बढ़ रहे हैं इसका यूज़ भी बढ़ता चला जा रहा है. मिनरल्स ऑयल्स प्रोडक्टिंग एरियाज ऑफ इंडिया. यानी कि वो एरिया जहाँ पर मिनरल्स पाए जाते हैं. तो मिनरल ऑयल वॉज एक्सप्लोर्ड इन द इंडिया इन 1890 एंड इट्स ड्यूरिंग इन आसाम एंड स्टार्टेड इन 1899. मिनरल ऑयल इज फाउंड इन द सेडिमेंटरी रॉक. इट प्रेजेंट देर आर थ्री मेन मिनरल ऑयल्स प्रोडक्टिंग एरियाज इन द कंट्री. फर्स्ट इज आसाम ऑयल फील्ड्स, गुजरात ऑयल फील्ड्स एंड ऑफशोर एरियाज. ऑयल इज फाउंड इन द ऑफशोर एरियाज. ऑयल इज फाउंड इन द बॉम्बे हाई located in the Arabian Sea. Offshore areas वो जो आधे पानी में रहते हैं और आधे ज़मीन में रहते हैं ऐसे areas और वहाँ पर वो जो है oil, mineral oil है पाया जाता है. There are many important oil refineries in India. Oil receives and production. Oil production in India is very less than its requirement. यानी कि जो requirement है उसके आधार पर oil के जो production है वो काफ़ी कम हो रहा है.
The continuous process in the country is C after the independence, but only 30% of total requirement is fulfilled by the domestic production. Rest is fulfilled by the importing the oil. According to International Geographical Survey, 1620 crore tons of the oil received are available in India. Oil refineries. Digdal refineries was the refinery in India before independence. At present, there are 19 oil refineries in India country, majority of them in the public sector, and some of the are in the private sectors. जो 19 oil refineries at present इंडिया में हैं, और इसमें कुछ public sector में हैं, कुछ combined और private sectors में मानी गई हैं. Now we talk about the natural gases. Natural gas is useful resource of energy. It is demanded in the increasing day by day. और दिन पे दिन इसकी demand जो है वो बढ़ती चली जा रही है. The reason for the increasing demand are as follows. और इसकी demand क्यों बढ़ रही है? Because of its production and distribution is easy and less expensive and need to less space for storage. यानी कि storage में भी कम place लगता है, बहुत easy है, distribution काफी आसान है और काफ़ी महंगा भी नहीं है, इसलिए नेचुरल गैसेस की डिमांड बढ़ती चली जा रही है. इट इज ऑल्सो स्मोकलेस, देयरफॉर इट इज बेस्ट फॉर फ्यूल एंड कुकिंग एंड द हीटिंग ऑफ द हाउस. और उसमें स्मोक या एश जो होता है वो कार्बन नहीं निकलता, इस कारण से इसका यूज जो है वो ज़्यादा किया जाता है घरों में कुकिंग के लिए. देयर इज ऑल्सो एश एंड डस्ट फ्री, यानी कि ये डस्ट फ्री होती है. एंड There is no ash and dust after use. और इसके यूज के बाद इसमें किसी भी प्रकार का कोई धुआं या काले नहीं बचता है. Apart from its use in the houses as source of energy, ये एनर्जी का भी सोर्स है. It is also used in petrochemical industries and industries producing fertilizer and electricity. 60% of it is used in fertilizer industries, 20% in the production of electricity and 50% in internal uses and 5% is used in the other activities. और other activities में इसका काम भी लिया जाता है. Natural gas producing areas and production. In India, natural gas is found along with the mineral oil and the petroleum. In our country, the receipts of natural gases are to be 750 crore cubic meter. Gases received are found in the near Gujarat and western coast of India. Now we talk about the electricity. Electricity, due to its several characteristics, it's more useful power resources as compared to other primary resources of energy like coal, mineral oil and natural gas. It is a chief characteristics are low cost and production, easy to distribute, easy to use, low manufacture cost and population free. ये जो इलेक्ट्रिसिटी की बात हम कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो काफ़ी प्रचलन में आज हमको देखने को मिलती है, क्योंकि इसके कुछ फायदे हैं और जो अदर मटेरियल्स हैं पावर रिसोर्सेज के उससे कई ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि इसमें बहुत सारे चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हमें देखने को मिलते हैं और हम यूज़ भी करते हैं. ड्यू टू दिस कैरेक्टरिस्टिक इट हैज़ बिकम अ बेस नेसेसरी टू कॉमन मैन. और ये इसी कारण से हमारे बेसिक नीड्स में हमें डिमांड होती है. इट इज़ डिमांडेड एन एनर्जी इन इंक्रीजिंग रैपिडली इन एग्रीकल्चर इंडस्ट्री ट्रांसपोर्ट एज वेल एज डोमेस्टिक सेक्टर. देर आर फोर रिसोर्सेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, थर्मल इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, न्यूक्लियर इलेक्ट्रिसिटी एंड गैस एंड मिनरल ऑयल इलेक्ट्रिसिटी एक्सेट्रा. Apart from these, electricity is also generated from the solar energy, biomass, sea waves and geothermal energy. From comparative points of view, the generation of thermal electricity, hydroelectric power and nuclear electricity has increased in India. These sources contribute 82.14% and 4% received in the generation of electricity. In India, 25% is used for domestic sector and 25% in agriculture sector and 33% production in industrial sector, and remaining is used for commercial and transport and other purpose. Production of electricity.
In India, production of electricity increased rapidly after the independence. Coal and natural gases are mainly used for the generation of thermal electricity. जो production है electricity का वो independence के बाद बढ़ता गया, क्योंकि हमारा जो demand है वो भी बढ़ता गया, इसलिए production भी बढ़ता चला गया. और जो production है electricity का वो इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि जितने भी सेक्टर्स हैं इंडिया में उन सब में इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हो रहा है. सो स्टूडेंट्स, यू कैन सी अ चार्ट इन योर बुक प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इन इंडिया, और वो क्या किस ईयर में कितना प्रोडक्शन होता है वो आप अपनी बुक में देख सकते हैं. नाउ वी टॉक अबाउट द थर्मल इलेक्ट्रिसिटी. थर्मल इलेक्ट्रिसिटी, नेचुरल थर्मल पावर कंप्रेस्ड NTPS वॉज स्टोर्ड इन स्टेप in 1975 for the development of the thermal power and central region. Now we talk about the hydroelectricity is a most prominent resource of power. Hydroelectricity will be protected till there is water on the earth. जब तक पृथ्वी पर पानी तब तक हम hydroelectricity जो है वो produce कर सकते हैं. It is protected from the running water by dams and tributaries. यानी कि हम जो डैम होते हैं उनकी मदद से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं. इट इज़ प्रोटेक्टेड फ्रॉम द नेचुरल वाटरफॉल और आर्टिफिशियल फॉल आर मेड बाय द कंस्ट्रक्शन अ डैम. यानी कि जो पानी का गिरना होता है उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, चाहे फिर वो आर्टिफिशियल हम डैम बनाकर पानी को नीचे की तरफ लेकर आए या प्राकृतिक रूप से वो वाटरफॉल के रूप में नीचे की तरफ आए. The geographical conditions necessary for the production of hydroelectricity, यानी कि जो hydroelectricity उसके लिए geographical condition का होना भी ज़रूरी है, चाहे फिर उसमें वो river का flow हो या फिर water का कितना quantity होना चाहिए वो सब कुछ उस पर depend करता है. River should be have a natural waterfall, या तो natural waterfall हो और should be a favorable or for the construction of dam, यानी कि dam बनाने के लिए वहाँ पर वो conditions होनी चाहिए तो ही ये हो सकता है. द कंडीशन ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी आर फेवरेबल इन इंडिया. और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए इंडिया में वो प्रोडक्शन कंडीशंस है. और भारत में बहुत सारे ऐसे बड़े डैम्स हैं जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हैं. नाउ स्टूडेंट्स, वी टॉक अबाउट द न्यूक्लियर इलेक्ट्रिसिटी. यूज ऑफ न्यूक्लियर इलेक्ट्रिसिटी वॉज स्टार्टेड फ्रॉम 1969. 1969 में न्यूक्लियर इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हमने स्टार्ट की थी. वरना इंडिया प्रोसेस द लार्जेस्ट रिसीव फॉर दीज मिनरल्स, और इसमें हम बड़े पैमाने पर काम करते हैं. देयर फॉर द न्यूक्लियर इलेक्ट्रिसिटी कैन बी इजीली प्रोडक्टेड इन द इंडिया. इन इंडिया द एटॉमिक एनर्जी कमीशन वॉज established in 1945 in India and 1954 government of India has established atomic energy department in India. Non-commercial sources of energy. Non-commercial sources of energy like solar energy, wind energy, biomass energy and geothermal energy. These are also important energy resources of power. Now we talk about the conservation of power resources. यानी कि इन power resources का conservation हमें क्यों करना चाहिए, क्योंकि आप सब जानते हैं कि दिन पे दिन डिमांड बढ़ती चली जा रही है, प्रोडक्शन काफ़ी कम है. ऐसे में हमें ज़रूरी है कि हम इनका कंजर्वेशन करें. पावर रिसोर्सेज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दी प्रेजेंट इकोनॉमी. इकोनॉमी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है. इट इज़ ऑल्सो द बेस ऑफ द प्रेजेंट इकोनॉमी. एज ह्यूमन बॉडी वी कैन नॉट सर्वाइव विदाउट द ऑक्सीजन. सिमिलरली डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ इकोनॉमी. Agriculture, industries, transportation, trade, etc. can not survive without the power resources. Therefore, conservation of power resources available in a country is very important for the future needs and can be fulfilled by occupying the power resources, and we can get energy and future without polluting the environment. Following measures can be done by the conservation of power resources. First is protection of energy from limited resources, and renewable resources should be developed rapidly, and increased generation of energy should be protected by the pollution free energy resources.
Conservation of energy resources is important as they are not only to means for the fulfillment of our necessity, but it is based on the overall development of the nation. यानी कि हमें इसका डेवलपमेंट इसलिए भी करना, कंजर्वेशन इसलिए भी करना चाहिए क्योंकि ये हमारे नेशन के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, ना कि ह्यूमन बींग्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, बल्कि हमारा जो डेवलपमेंट है ऑल ओवर वो सब कुछ इन पावर रिसोर्सेज पर डिपेंड करता है, इसलिए हमें इसका कंजर्वेशन करना चाहिए. थैंक यू.